अस्सलाम वालेकुम गाइस, ये आई इन्विटी के इन्वेटर हैं। सिलाई ये वॉशिंग मशीनों पे लगे हुए हैं। ठीक है, ये इसके टाइमर हैं। ये देखें, ये टाइमर लगे हुए हैं। वॉशिंग मशीन है, तकरीबन ये 15 HP की मोटरें लगी हुई हैं जो कपड़ा वपड़ा धुलाई करते हैं ना, उसके ऊपर ये सारे इन्वर्टर लगे हुए हैं। 18 किलो वाट के भी हैं, इसमें 11 किलो वाट के भी हैं। एक दो 11 के हैं, बाकी इसमें 18 किलो वाट के हैं। और इसकी रिवर्स फार्वर्ड की सेटिंग की हुई है इसकी, इसलिए तो ये टाइमर लगाए हुए हैं। और ये रिवर्स फार्वर्ड, ये लाइटिंग चलती रहती है, लाइट इधर चलेगा, रिवर्स पर चलेगा फार्वर्ड। ये इसके, ये देखो ना जैसे ही चल रही है। बाकी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किया करो। हमारा यूट्यूब चैनल है, अभी बहुत पीछे घूम रहा है, इसको आगे लेके जाओ। ठीक है गाइस, और ये देखो बेटा।